दोस्तों साल 2000 में केरल में आसमान से अनोखी बारिश हुई थी। अनोखी इसलिए क्योंकि बारिश के पानी का रंग सफ़ेद न होकर लाल था। इसकी रिसर्च होने से पहले वैज्ञानिकों का मानना यह था कि ऐसा प्रदूषण के कारण हुआ है, लेकिन इसकी पूरी रिसर्च के बाद जो खबर सामने आई वो आपको हिलाकर रख देगी। दरअसल उस पानी के सैंपल से वैज्ञानिकों को डीएनए के 6 सैंपल मिले। इसका मतलब यह खून की बारिश थी। दोस्तों ऐसा एक बार 2001 में भी हुआ था।